हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करते हैं कि अच्छे होंगे, मस्त होंगे, स्वस्थ होंगे। मैं बुलेट राजा और बुलेट राजा ब्लॉग में आपका स्वागत है। अभी हम पहुंच चुके हैं मुजफ्फरपुर रेलवे जंक्शन और मुझे यहां से ट्रेन से सफ़र करके जाना है न्यू दिल्ली। लेकिन मैं जिस ट्रेन से जाने वाला हूं वो ट्रेन जाएगी आनंद विहार टर्मिनल। तो चलिए आपको बताते हैं मैं जिस ट्रेन से जाने वाला हूं वो ट्रेन की शुरुआत 2006 में यूपीए शासनकाल में भारत के पूर्व स्वर्गीय प्रधानमंत्री श्री मनमोहन सिंह जी और भारत के पूर्व रेल मंत्री श्री लालू प्रसाद यादव जी के द्वारा इसका परिचालन शुरू किया गया था। और गरीब रथ नाम इसलिए रखा गया था क्योंकि बाकी जितनी भी ट्रेनें हैं उसमें जो थर्ड एसी का किराया है वो लगभग इससे 500-600 हर गाड़ी में ज़्यादा है। और इसलिए इसकी शुरुआत हुई थी ताकि गरीब लोग भी एसी में बैठकर सफ़र कर सकें। तो चलिए आपको हम दिखाते हैं अंदर का नज़ारा कैसा दिखता है। और इसमें जितनी भी सीटें हैं सभी एक समान है, सभी थर्ड एसी है। तो चलिए आपको अंदर चल के दिखाते हैं दिखता है इसका कैसा नज़ारा।